तो हेलो गाइस कैसे आप सभी लोग। मैं मौसम स्वागत करता हूँ आपके अपने यूट्यूब चैनल पे। तो दोस्तों कैसे आप सभी लोग, मैं आशा करता हूँ कि आप सभी लोग अच्छे होंगे। तो दोस्तों इस बार का ट्यूटोरियल आपने पढ़ लिया होगा कि रिंगटोन कैसे बदलें। तो दोस्तों आपको रिंगटोन बदलना, रिंगटोन की आवाज़, ये सब आज मैं आपको यहाँ बताऊँगा। अगर वीडियो पसंद आती है तो लाइक करें, शेयर करें, और अगर ये चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करें। दोस्तों जितने लोग ये वीडियो देखते हैं वो सब्सक्राइब नहीं करते यार, उनसे गुजारिश है यार, प्लीज़ लाइक करो, सब्सक्राइब करो, शेयर करो यार। हम इतनी मेहनत करते हैं यार, आप एक लाइक करने में क्या जा रहा है यार। लाइक करो, सब्सक्राइब करो, शेयर करो। चलिए दोस्तों बिना टाइम वेस्ट किए स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो। हो सेटिंग्स में आ जाना है। ये दोस्तों देखिए हम सेटिंग्स में आ चुके हैं। About phone 2840. About phone. Battery 20. तो दोस्तों इधर आपको ढूंढना है। Sound and तो देखिए sound and vibration. देखिए इसका नाम Sound and vibration 14 of 40. तो दोस्तों आपको इस पे डबल टैप करना है और ये होगा sound vibrate heading 2 of 29 तो in list 29 items. इस पर आप क्लिक करेंगे तो बढ़ जाएगी। Vibrate for देखिए इसका नाम चलिए vibrate for incoming calls on switch. तो दोस्तों इससे ये होगा कि आपको कोई कॉल करता है तो रिंग और वाइब्रेट दोनों होगा। तो इसे आप ऑन भी रख सकते हैं, ऑफ भी रख सकते हैं। Vibrate on silent off switch 4 of 29. तो दोस्तों इससे ये होगा सिर्फ वाइब्रेट की आवाज़ आएगी, रिंग की आवाज़ नहीं आएगी। तो इसे आप ऑन रख सकते हैं, ऑफ भी रख सकते हैं। मैंने ऑफ रखा है। Silent mode off switch 6 of 29. दोस्तों मेरे माइंड तो इसे ऑफ ही रखिए, आप इसे छेड़िए भी मत, क्योंकि इसे ऑन कर दिया तो नहीं किसी की भी आवाज़ नहीं आएगी, मतलब ना वाइब्रेट होगा ना आवाज़ आएगी। तो इसे नहीं छेड़ते हैं। Volume heading इससे आप 7 of वॉल्यूम 29. तेज कर सकते हैं। इस पर क्लिक करके आवाज़ तेज करने वाली बटनों को दबा सकते हैं। 1600. देखिए Media. ये मीडिया इससे तेज कर सकते हैं। 1600 है। Ringtone रिंगटोन वॉल्यूम 1600 है। 900. अलार्म 900 है। Volume button function ringtone. दोस्तों इसे नहीं छेड़ना आपको। Ringtone Mujko underscore Garrow underscore John. Ringtone Mujko. तो देखिए रिंगटोन ये बोल रहा है, इस पे डबल टैप करेंगे। Sound and ringtone. तो दोस्तों ओपन हो चुकी है ये। ये देखिए। It's real, not checked. देखिए Real tune, not checked. नाम आ रहे हैं Checkbox. इधर। Calm, not checked. Check. real tune, सुना not देता हूँ। check. Calm. Checked. काम Real tune. Checked. Checked. तो दोस्तों अगर आपको कोई गाना या फिर आपने कुछ Ringtone. डाउनलोड करके रखा उसे Select from लगाना files. चाहते हैं Mujko. तो इस पर क्लिक करें, फाइल पे। Settings. ये आपको सबसे ऊपर AUD मिल जाएगी। Standard recording. देखिए रिकॉर्डिंग है इधर, ये है। देखिए ये Mujko मेरा underscore गाना Garrow है। underscore. ये गाना, इस पर गाना क्लिक करके सुना देता हूँ। Checked. Checked. दोस्तों बंद कर देते हैं इसे और बैक हो जाते हैं 2 बार। Sound and vibration. तो दोस्तों अब मैसेज की ट्यून बदलने का सिखाता Default हूँ। notifications. तो इस पर क्लिक करना है, डिफ़ॉल्ट Sound and नोटिफिकेशन। vibration. ये रिंगटोन के नीचे मिल जाएगा। तो ये ओपन हो चुका है। Default notification. Custom. Select from files 3 of 54. देखिए दोस्तों इधर फाइल, इधर भी फाइल है, इससे आप कर सकते Alert tone. None. ये देखिए। Not checked. ये देखिए, Real jingle. ये Checked. देखिए Simple. तो Real jingle. Checked. ये मेरी रेंटिंगल सेट है। तो बैक कर लेते हैं। Sound and vibration. Default notification sound. Real jingle. तो दोस्तों अब आपको ये सुनाते हैं, ये देखिए। System feedback. देखिए Dial pad tone on. Switch 17 of 29. ये आपको नीचे नीचे करते मिलते रहेंगे। तो दोस्तों इससे ये होगा, आप किसी को कॉल कर रहे हैं तो आवाज़ आएगी, कॉल जाएगी तो, या पीप पॉप ये सब, या फिर काटते हो तब भी। Touch sounds on. Switch 18 of 29. तो दोस्तों अगर आपने टॉप बैक की साउंड ऑफ कर दी तो ये धीरे धीरे साउंड आएगी। इसे ऑन भी रख सकते हैं, ऑफ भी रख सकते हैं। मैंने ऑन रखी है। Lock screen sound on. Switch 19 of 29. जैसे आप किसी का लॉक स्क्रीन, मतलब आप लॉक ऑफ, मतलब स्क्रीन ऑफ कर रहे हैं तो आवाज़ आएगी, ऑन कर रहे हैं तो आवाज़ आएगी। Vibrate on touch on. Switch 20 of 29. दोस्तों वाइब्रेट एंड टच। दोस्तों अगर आप इसे ऑन रखते हो तो आप टच करोगे कहीं पे भी तो आवाज़ भी आएगी और वाइब्रेट भी करेगा। इसे आप ऑन ही रखिए मेरे हिसाब से। तो
Screenshot sound. On. Switch. 21 of तो 29. दोस्तों आप स्क्रीनशॉट लोगे तो ये आवाज़ कर देगा। Deletion sound. On. Switch. 22 of 29. साउंड है मतलब अच्छी। Global sound. Heading. 23 of 29. और दोस्तों आगे बेकार हैं। Back. कर लेते। Set. तो बस दोस्तों यही वीडियो थी Page two. हमारी। तो अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो लाइक करें, Applet. सब्सक्राइब Airtel. Search. Assistant. Auto T. जो लोग वीडियो देखते हैं आप प्लीज़ लाइक AZ screen recorder. record Record. फिर से गुजारिश है यार। 5 Record. Button. तो दोस्तों चलते हैं, फिर मुलाकात होगी अगली वीडियो में। तो गुड नाइट दोस्तों एंड बाय बाय।